क्या नाम है आपका? कल्याण कंवर। कल्याण कंवर। हाँ। अच्छा, पहले क्या दिक्कत आ रही थी आपको? पहले ये दिक्कत थी, मार सांस की बहुत क्या थी, सांस में दिक्कत आ रही थी? दिक्कत आ रही थी। ठीक है ना। तो फिर कहीं इलाज कराया था इसका आपने? इलाज तो वहाँ बूंदी से चल रहा है, बूंदी पर से। वहाँ सांस न उठे, सांस नमाना रहने लगे हैं, हाँ। जब से जब से उठने लग गया। हाँ। फिर उसके बाद यहाँ से दवाई ले गया आप? यहाँ से लेकर काढ़ा काढ़ा लिया? काढ़ा तो आपके पास से ले। अच्छा अच्छा, काढ़ा उबाल के पिया आपने? पिया दिवस में बहुत आराम से आदन शिकायत कोई सांस की दोबारा शिकायत नहीं हुई? नहीं। अच्छा। जुकाम हो जाओ, बुखार आ जाओ, तकलीफ ना सांस सही हो गया आपकी? सही हो गया बिल्कुल। अच्छा अच्छा, चलो बढ़िया है। तो ये दवाइयाँ जो है आपको विश्वास हो गया, दवाइयाँ बढ़िया काम करती है, आयुर्वेदिक दवाइयाँ जो है ना, काढ़ा दवाइयाँ सारी। हाँ। अच्छा रिजल्ट मिला आपको? बहुत आराम आ गया ना, तो ऐसी शिकायत हो जी घबरा जाओ, आप पास आओ जी, आपने बहुत दवाएं दी, फिर आपने की दवाएं से कोई आराम नहीं है, फिर खाड़ा दे दो आपको, जो आपने दे दिया मैंने पी लिया खाड़ा। अच्छा अच्छा, तो चलो मैं सरकार से भी रिक्वेस्ट मतलब ये आगे भेजेंगे भाई, ये ऐसी दवाइयाँ बहुत और ज़्यादा भेजें, ताकि लोगों को ज़्यादा फायदा हो सके। बहुत सारे सास तो बहुत सारा एक पीड़ित से आराम आ गया। चलो चलो, थैंक यू।